मम्मा इस पानी में शार्क है क्या? नहीं तो ये पानी तो कितना थोड़ा है हमारा, यहाँ पर थोड़ी ना शार्क होती है। मम्मी मैं उधर जाके खेल लूं थोड़ा। ठीक है चली जाओ, पर ज्यादा अंदर मत जाना। ठीक है मम्मा। जब तक मोबाइल ही देख लेती हूँ। कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे। शार्क भागो! अरे अमायरा कहाँ गई? अमायरा, अमायरा, मम्मा बचाओ! अमायरा पता नहीं कहाँ चली गई। अमायरा, अमायरा कहाँ थी? तुम्हें कब से ढूंढ रही थी। मम्मा मुझे ना उधर शार्क मिली थी। कहाँ? उधर पानी में? इसलिए तुम भाग आई थी? हाँ मम्मा, अब तो मोबाइल ही चलाती रहती हो। सॉरी अमायरा, आपसे ना मैं आपका ध्यान रखूंगी, ठीक है? अपने बच्चों पर ध्यान दें, कृपया मोबाइल में